ये बनाने जा रहे हैं चिकन कढ़ाई। तो ऐसा है कि ये चिकन कढ़ाई इसलिए बना रहे हैं क्योंकि आज ये जा रहे हैं पंजाब। तो जब ये पंजाब जाते हैं तो इनकी कोशिश होती है कि अपनी बेगम को फुल एक दिन जो है ना वो रेस्ट दे के जाएँ। तो आप जाने से पहले कुछ कहना चाहेंगे? इन्होंने तो मेरी कर दी है यहाँ पे टाई टाई फिश। जी तो फ्रेंड्स अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। तो ये मैं भी बस मज़ाक में कभी कभी किचन में खड़े होकर इस तरह से बोल देती हूँ, तो फिर बाद में मैं सोचती हूँ चलो, क्योंकि मुझे म्यूट करना होता है और स्पीड बढ़ानी होती है, तो इस वजह से मुझे पता होता है बाद में मैंने म्यूट ही करना है। बट कभी कभी ऐसा होता है, दिल करता है कि चलो यार डाल दो इसी तरह से। तो फिर मैंने डाल दिया। अभी मियाँ जी बना रहे हैं चिकन कढ़ाई, तो उसके लिए अभी मैंने इनको अदरक लहसुन का पेस्ट दिया है। इन्होंने पहले ऑयल डाला है, उसके बाद इन्होंने चिकन डाल दिया इसमें, और अदरक लहसुन के पेस्ट में इसकी भुनाई जो है ना वो करेंगे। तो आज ये बोल रहे थे कि चलो आज मैं जाते जाते तुम लोग को बना कर देता हूँ चिकन कढ़ाई। तो मैंने कहा जी जी बिल्कुल बनाइए। तो बस अभी ये चिकन कढ़ाई बनाने लगे हैं, तो उसके लिए आप देखते जाइए कैसे कैसे बनाते हैं। बहुत मज़े की यमी सी इनके हाथ की चिकन कढ़ाई होती है। मैंने एक दफ़ा बोला था कि मैं इंशाल्लाह कभी शेयर करूँगी इनकी जो चिकन कढ़ाई की रेसिपी है वो। तो चिकन कढ़ाई वैसे तो बेसिकली बहुत सूखी सी ड्राई सी होती है, हाली बोटियाँ बोटियाँ होती हैं, लेकिन हम लोग ज़्यादातर पसंद करते हैं इसमें ग्रेवी, क्योंकि हमें ग्रेवी अच्छी लगती है, तो इसलिए हम ग्रेवी वाली बनाएंगे। तो अभी जो मसाले साथ साथ ख़त्म होते जा रहे हैं तो वो भी मैं डालती जा रही हूँ। हल्दी ख़त्म हो गई हुई थी इसमें जार में, तो वो भी मैंने इसमें खोल के डाल दिए। तो बस 2-3 दिन पहले आपको जैसे कि व्लॉग मिल ही रहे थे, तो काफ़ी बिज़ी थे ये। तो अभी वो अपना काम यहाँ कराची से तो हो गया, अभी जाना है इन्होंने पंजाब को 1-2 दिन के लिए, 3 दिन के लिए, कुछ दिन तक वापस आ जाएंगे इंशाल्लाह। अल्लाह ताला खैर करेगा, अल्लाह पाक इनके कारोबार में बरकत डाले। और अभी ये ज़ीरा जो है ना उसको अच्छे से हाथ में मसल कर वो इसमें ऐड कर रहे हैं। तो मियाँ जी के कपड़े भी थोड़े से ख़राब हो गए थे, वो पहले इन्होंने चिकन वाश किया, क्योंकि मैं तो चिकन वाश करती नहीं, और उसके बाद कुकिंग करते हुए ऑयल के जो छींटे थे वो शर्ट पे पड़ गए हैं। तो मैंने बोली थी आगे वो एप्रन सा बांध ले, तो इन्होंने कहा कि नहीं छोड़ो, मैं जो अभी चेंज करने है नहाना है तो फिर बाद में हो जाएगा। तो मैंने कहा चले ठीक है। तो अभी इन्होंने डाला है इसमें चिकन कढ़ाई मसाला। तो पता नहीं मेरे गले को क्या हो गया है, मैं अभी अपनी वॉइस भी सुन रही थी तो उसमें भी काफ़ी मेरा गला ही जो था ना वही हो ही जा रहा था। तो अभी टमाटर ऐड कर रहे हैं, उसके बाद साथ ही इन्होंने ऐड किया है इसमें लाल मिर्च पाउडर, उसके साथ नमक, और ये सारे मसाले ऐड करने के बाद टमाटर जो है ना वो कढ़ाई में थोड़े से हल्के से जो कच्चे कच्चे से ही रहते हैं, तो टेस्ट आता है। क्योंकि जो चिकन कढ़ाई है ये ज़्यादातर खट्टी सी होती है, थोड़ी खट्टी मीठी सी, इस तरह से मीठी तो नहीं होती है। तो जो हम इसमें दही डालते हैं, टमाटर डालते हैं, तो इसकी वजह से इसका काफ़ी अच्छा सा टेस्ट आता है, और ग्रेवी जो है ना वो भी अच्छे से बन जाती है इसमें। तो मियाँ बीवी को इसी तरह एक दूसरे का साथ देना चाहिए, और मियाँ बीवी का जो हमेशा एक दूसरे को उनको समझना चाहिए, एक दूसरे के साथ प्यार और मोहब्बत के साथ जो ज़िंदगी गुजरेगी, जो टाइम गुजरेगा, आपको हमेशा वो याद रहेगा। तो एक दूसरे का हाथ बटाने में, एक दूसरे के काम करने में कोई हर्ज नहीं है। और हमारे जो प्यारे नबी हैं हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम तो उनके पाँव की हाँक के बराबर भी नहीं हैं। तो वो अपने बहुत सारे काम अपने हाथों से करना पसंद करते थे। तो आज का दौर ऐसा है जो अगर हस्बैंड अपनी वाइफ की हेल्प करवाते हैं, उनके साथ काम करवाते हैं, तो बहुत सारे लोग बहुत उल्टे सीधे उनके नाम रख देते हैं और बहुत कुछ बोलना स्टार्ट कर देते हैं, जो कि ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर हस्बैंड अपनी खुशी से अपनी बीवी का साथ दे रहे हैं, उनकी हेल्प कर रहे हैं, और अगर जब हम आउट ऑफ कंट्री की बात करते हैं तो वहाँ पे अगर जो हमारे मर्द हजरात हैं, हमारे भाई हैं, बेटे हैं, या जो भी हैं, उनको तो हम बड़ा अप्रिशिएट कर रहे होते हैं ना। भले वहाँ पे वो बर्तन धो रहे हो, भले वहाँ पे वो कुछ भी कर रहे हो, तो उनको हम बड़ा अप्रिशिएट करते हैं। लेकिन वही बात है, पाकिस्तान में अगर कोई करेगा तो जब यहाँ पे पाकिस्तान में रहते हुए हम अपने जब एक दूसरे का इस तरह से हाथ बटाते हैं, काम करते हैं, तो बहुत सारी बातें भी होती हैं। तो अभी ये जो
चिकन कढ़ाई है, मैंने जैसा कि बताया था ग्रेवी वाली बनेगी, वो बन गई, वो रेडी हो गई। तो मैंने बच्चों को भी दे दिया था और मैं सबसे पहले मैं इसके लिए भी ले आई हूँ ये अपने कमरे में। ये इसको ना बड़ी फ़िल्में पसंद है, पंजाबी फ़िल्में जो होती हैं ना वो वाली। तो ये साथ साथ बैठकर यहाँ पे कपड़े तय लगा रही थी और साथ साथ फ़िल्म देख रही थी। तो मैं इसको खाना दे आई हूँ वहाँ पे, रोटी और सालन। तो अभी मियाँ जी भी रेडी हो गए हैं, तो बस उन्होंने अपने जो चिकन कढ़ाई थी उसको खुद ही लाइक मार दिया। इन्होंने कहा कि बहुत अच्छी बनी है। तो मैं अभी पास बैठी थी, मेरा अभी दिल नहीं था कर रहा खाने का, क्योंकि इन्होंने निकलना था। तो मेरा दिल थोड़ा थोड़ा सा ना वो बैठ रहा था कि अभी यार मैं बहुत बोर हो जाती हूँ जब ये चले जाते हैं ना। तो दिल इतना वो थोड़ा सा हो जाता है कि अब जैसे कुछ है ही नहीं करने में लाइफ में ना, बिल्कुल जैसे, हालांकि माशाल्लाह से बच्चे हैं, घर है, सब संभालना होता है, लेकिन फिर भी जब ये पंजाब चले जाते हैं तो दिल बिल्कुल भी नहीं लगता और बहुत अजीब सा घर सूना सूना सा फील होता है। और ऐसे लगता है कि जैसे बस मैं अकेली हो गई हूँ। तो बस अभी वो मियाँ जी ने खाना वाना खा लिया था, वो चले गए थे और उसके बाद अभी चाय का टाइम था शाम का। तो समझ नहीं थी आ रही क्या करूँ। तो मैंने सोचा चलो चाय बना कर पी लेती हूँ। तो मैं चाय भी बहुत कम कर देती हूँ जब मियाँ जी चले जाते हैं, तो फिर क्योंकि इनके साथ ही चाय पीने का भी मज़ा आता है, खाना भी मैं इनके साथ ही बैठकर ज़्यादातर खाती हूँ। तो फिर वही ऐसे अकेले में बहुत कम, मतलब कि दिल ही नहीं करता खाने का। तो ये जो रात बच्चे बिस्किट्स वगैरह लेके आए थे, केक रस वगैरह, तो मैंने सोचा वो भी साथ ही खड़े खड़े यहाँ पे लगा देती हूँ, क्योंकि सुबह से टाइम ही नहीं मिला इतना पैकिंग में। पहले मुझे टाइम लगा इनकी पैकिंग करते हुए, फिर उसके बाद जाहिर सी बात है कुछ ना कुछ घर का छोटा मोटा काम। तो जैसे मैं बात कर रही थी हस्बैंड एंड वाइफ की, तो हम सबको समझना चाहिए, मतलब कि अगर आपका बेटा, आपका भाई या आपका मतलब कि कोई भी रिश्तेदार जो कि बीवी की हाथ बढ़ाते, तो उनको बल्कि उनको ज़्यादा अप्रिशिएट किया करें हमेशा, क्योंकि हम लोग ही थोड़ा बहुत अगर खुद को चेंज करेंगे तो सामने वाला भी चेंज होगा ना। बजाय इसके कि हम उसको बोलें कि हाँ भाई तुम तो ऐसे होगे, तुम तो ऐसे होगे, तो ऐसा नहीं बोलना चाहिए, हमेशा अप्रिशिएट करना चाहिए और अच्छा भी लगता है ना इस तरह से। तो बस मेरी दुआ है कि जितने भी दुनिया में जितना भी जो भी मुझे लड़कियां जो शादीशुदा मुझे देख रही हैं, जिनका भी मतलब कि हस्बैंड एंड वाइफ, अल्लाह पाक उनको ज़िंदगी दे, उनके शोहरों को ज़िंदगी दे। और जो मुझे अगर लड़के देख रहे हैं तो अल्लाह पाक उनकी ज़िंदगी, बीवियों को ज़िंदगी दे, लंबी सेहत तंदुरुस्ती वाली, और हमेशा दोनों में प्यार और मोहब्बत कायम रहे सारी ज़िंदगी। और मज़ीद अल्लाह पाक जो है ना वो मोहब्बत डाले इनके दिलों में, और हमारे भी दोनों के दिलों में मोहब्बत डाले, और इससे भी ज़्यादा हम लोग आपस में जो है ना वो एक दूसरे के साथ हेल्प भी करें और प्यार मोहब्बत के साथ ज़िंदगी भी गुजारें। और मैं एक बात और कहना चाहूँगी, हमेशा दूसरों की बातों को इग्नोर करें। शैतान का जो सबसे बड़ा जो एक शैतान का टारगेट होता है वो यही होता है मियाँ और बीवी में लड़ाई डलवाना। तो जब आप सोच लीजिएगा कि अगर आप या आपके अलावा कोई भी अगर मियाँ बीवी में दोनों में लड़ाई डलाने की कोशिश कर रहा है, तो वो शैतान का पूरा साथ दे रहा है। तो आप कोशिश किया करें कि उनको रोकें, उनको मना करें, और मियाँ बीवी जैसे भी ज़िंदगी गुजार रहे हैं उनको अप्रिशिएट करें, और उनको बिल्कुल जीने का हक़ भी है उनको दूसरों की तरह, और सबको ही, बल्कि अभी हमें खुद ही चेंज करना होगा ना ये सारा, मतलब कि जो ये सब लोग बोलते हैं कि ऐसे करें ऐसे करें। तो मैं तो यही सोचती हूँ कि मैंने अपने बेटों को भी कभी नहीं बोलना कि भाई तुम अपनी बीवियों के साथ ऐसे रहो या ये करो वो करो। भी अपनी मर्ज़ी, उनकी दिल करेगा उनके साथ काम करवाएं, उनकी हेल्प करवाएं, और जैसे वो ज़िंदगी गुजारना चाहेंगे वो ज़िंदगी आपस में गुजारें। और वैसे वो कहते तो हैं कि एक ड्रामा भी ना, सास भी कभी बहू थी। तो मैं अभी तो बहू हूँ फ़िलहाल, ऐसा बोल रही हूँ। जब मैं सास बनूँगी तो पता नहीं मैं कैसी होगी। अगर मैं आप लोगों के सामने हुई तो फिर तो आप लोग मुझे एक सास के रूप में भी देखोगे, तो इंशाल्लाह कभी दादी के रूप में भी देखोगे मुझे। तो मैं तो यही सोचती हूँ कि नहीं यार, मियाँ बीवी का रिश्ता बहुत खूबसूरत रिश्ता होता है। और बस अल्लाह पाक सबकी मुश्किलें आसान करें। अगर थोड़ी बहुत घरों में टेंशनें हैं, परेशानियां चल रही हैं, तो आपको अंडरस्टैंड करना होगा ना। थोड़ी सी मुश्किलें गुजर जाती हैं, वो कहते हैं ना जब अच्छा टाइम नहीं रहता तो बुरा भी नहीं रहता, तो बुरा भी गुजर जाएगा इंशाल्लाह, बहुत जल्द अच्छा भी टाइम आ जाएगा। तो बस यही है कि आपस में खुश रहें, प्यार मोहब्बत से रहें, और जो मियाँ बीवी आपस में खुश हैं, प्यार मोहब्बत से रहते हैं, एक दूसरे का साथ देते हैं, तो उनको अप्रिशिएट करें। तो हम खुद ही बदलेंगे अपना पाकिस्तान, ठीक है ना। तो ओके जी, टेक केयर। तो अभी मैं व्लॉग को ख़त्म करती हूँ, इंशाल्लाह मिलूँगी बहुत जल्द नेक्स्ट व्लॉग में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय, टेक केयर।